myself Hardeep Kaur and my today's topic is historical places. India is full of history and India is full of rise and fall of different type of kings and their kingdoms. So king made different type of monuments to reveal the history, which gives us information about the historical movements. So in India there are number of historical movements monuments, but now I discuss only two. One of them is Golden Temple. Golden Temple is a Sikh temple which was constructed by Shri Guru Ram Das Ji, but later it was completed by fifth Guru, Shri Guru Arjun Dev Ji, and it is a very beautiful place. The temple was in between the pond. Around the temple, the water was very water is looking very much beautiful. Even at the night time, because the temple's upper part is coated with gold, the reflection of the gold when puts on the water, then it looks very beautiful. Even last month, I visited a Golden Temple. It was a shrine of Sikhs, and it is really a very peaceful place. When we went there, then I felt like it was a peaceful place I never have seen before. When they took the Guru Granth Sahib Ji in the morning, at that time my eyes was filled with tears. I don't know why this was happened, but that moment was really very pleasurable and peaceful. Amber Fort is situated on a hill side at Amer. It is only 11 kilometers away from the pink city Jaipur. Before Jaipur, it is Rajasthan's capital. It is built by Raja Man Singh on 1592 and completed by Raja Rai Singh, and it is made of red sandstone and marble. Over 5,000 people daily visit this fort, and it is a UNESCO site. There are many historical places in India such as the Golden Temple, Taj Mahal and the Red Fort. Today we will talk about the Taj Mahal. In India there are many cities and towns which are famous for the historical buildings. Agra at the top. It is famous for the Taj Mahal. It is called one of the seventh wonders of the world. It is located on the bank of Yamuna. It was built by Mughal Empire Shah Jahan. Is in the sweet memories of his beloved wife Mumtaz. At Agra is most historical places in the world. It was situated by Shah Jahan for his wife Mumtaz. Usi kithe sige subjective view kithe sige. ਸਬਜੈਕਟਿਵ ਵਿਊ ਤਿੰਨ ਲੈਣਾ ਸੀਗਾ ਇਜ਼ ਏ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਪਲੇਸ ਆਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸਬਜੈਕਟਿਵ ਵਿਊ ਸੀਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਗਏ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਕਿਆ ਦੇਖਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਕਿਲੇ 'ਚ ਗਏ ਤਾਂ ਕਿਲੇ 'ਚ ਵੇਖਿਆ ਕੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਆਈ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਜ਼ਨ ਵਰਕ ਆਫ 20,000 ਵਰਕਰਸ ਐਂਡ ਮੈਜ਼ਨ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਤੋਂ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਹਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਰਿਲੇਟਡ ਸੀਗਾ ਉਹ ਵੀ ਕਿਹ ਤੋਂ ਰਿਲੇਟਡ ਸੀਗਾ ਹਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਰਿਲੇਟਡ ਸੀਗਾ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਬਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਕਿੱਥੇ ਆਈ ਸੀ ਮੈਮ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੱਗਿਆ ਬਿਊਟੀ ਮੈਮ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਤਾ ਦੱਸੀਆਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ ਦੱਸਿਆ ਪਰ ਸਬਜੈਕਟਿਵ ਵਿਊ ਕਿੱਥੇ ਆ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨਰ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਊ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦੋਨਾਂ ਆਏ ਦੱਸੋ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਵੀ ਹਿਸਟਰੀ ਹੈ ਕੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਪਲੇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਹਿਸਟਰੀ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਆਫ ਹਿਸਟਰੀ ਵਾਈ ਦਾ ਹਿਸਟਰੀ ਇਜ਼ ਸੋ ਸਿਗਨੀਫੀਕੈਂਟ ਫੋਰ ਅਸ ਹਿਸਟਰੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਿਗਨੀਫੀਕੈਂਟ ਕਿਉਂ ਹੈ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਤਾਂ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਫਿਰ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਪਲੇਸ ਜਾਂਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਪਲੇਸ 'ਚ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਕੰਜ਼ਰਵ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਰੈਵੈਨਿਊ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦਾ ਰੈਵੈਨਿਊ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਏਗੀ ਆਹ ਹਿਸਟਰੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰੀਏ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਰਾਜੇ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਦੀ ਜਨਤਾ ਦੇ ਕੀ ਬਦਲਾਵ ਆਇਆ ਸੋਸ਼ਲ ਚੇਂਜਿਸ ਕੀ ਆਏ ਗਏ ਸੁਸਾਇਟੀ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਆਸਪੈਕਟ ਕਿਹਦੇ 'ਚ ਹੈਗੇ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੰਸ ਦੀ ਡੌਨ ਆਫ ਦੀ ਹਿਊਮਨ ਕਾਇੰਡ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਿੰਸ ਦੀ ਬਰਥ ਆਫ ਦੀ ਹਿਊਮਨ ਸਿੰਸ
द ह्यूमन अराइव्ड ऑन अर्थ मैटाफर है की है मैटाफर है अराइव कि तो आए नहीं गा कि चक के डिपोर्ट करते गए रब ने चक के बंदे भेजते या किसी ने भेजते ठीक है अराइवल ऑन अर्थ हिस्ट्री हैज ऑक्यूपाइड अस ऑल हिस्ट्री ने सानू कीता ऑक्यूपाई कीता सर दिमाग इतने चलता हिस्ट्री चलता रहता है बचपन अकबर पढ़ते अकबर वेखते अकबर कि हिस्ट्री हैज ऑक्यूपाइड क्यों ऑक्यूपाई कीता है बिकॉज इट गिव्स अस द सेंस ऑफ बिलोंगिंग वी बिलोंग टू द रॉयल्टी ठीक है डिसेंडेंट है बिलोंग रॉयल्टी दे कितने ना कितने आप उस बंदे ना जुड़े हुए हैं जो रॉयल से गुरु गोबिंद सिंह चाहे अर्जुन देव जी से चाहे कितने भी सके उत्थे अपनी बिलोंगिंग है नहीं बिलोंग करते कि नहीं करते आप उत्थे ठीक है इट हैज द वे विच इज फुल ऑफ डिफिकल्टीज एज वेल एज सक्सैसिज आई कह सकते हैं तुसी बट गोन आर द डेज वैन वी से दैट हिस्ट्री हैज नो सिग्निफिकेंट आई भी कह सकते हो वो दिन चले गए हैं जो आप कहेंगे हिस्ट्री की कोई सिग्निफिकेंस नहीं है हिस्ट्री की कोई सिग्निफिकेंस नहीं गी या आप कह सकते हैंगे हैं कि द डेज ऑफ ग्रेट फेलियर्स एंड ह्यूज सक्सैसेज आर स्टिल मार्टर्ड अज भी मार्टर अज भी आप कहने कि मार्टर नमू देखते हैं आप देखते शहीद हो जो लोग स्टिल भी अपन रिमैबर करते हैं रैमनीसेंट अपने वास्ते है नहीं गे ठीक है हिस्टरी हिस्टरी होगी हूँ आप हिस्टरी का इंट्रोडक्शन दिता हिस्टोरीकल कंटैक्स क्लीयर हो गया हूँ अपने कितने आ जाने हिस्टोरीकल प्लेस से नो मैटर विच आर प्लेस यू सिलेक्टेड कोई प्लेस तो सिलेक्ट कर लिया कोई मैटर नहीं करता गा मैट प्लेस की सिलेक्ट किया पर सब तो पहला जो तुम प्लेस सिलेक्ट किया गुरप्रीत आता की है मैं उत्थे गई कार किराए से कराई ये सिग्निफिकेंट है कि सीधा प्लेस से आ जाओ प्लेस पर पहला पहला की आता हाँ कितने है एरिया की होता वेयर द प्लेस इज सिचुएटेड कोई भी प्लेस चको तो सब तो पहला देखो वेयर द प्लेस इज सिचुएटेड हूँ थोड़ी कार पहुंची गई नहीं पहुंची तुम पहुँच गए जो सिचुएशन दसी है प्लेस पहुँच गए कदों बनया कदों नहीं बनया दस्योगे तो भी ठीक है हिस्टरी का कोई रेलेवेंस नहीं है एग्जामिनर थोड़ी हिस्टरी चैक करने वास्ते नहीं बैठा है जे 1569 च बनया तो 1625 का तो कोई फर्क नहीं बना वास्ते ठीक है इट वॉज कंसट्रक्टड द मोनोलिथ वॉज कंसट्रक्टड द ह्यूज स्ट्रक्चर वॉज बिल्ट इट वॉज इरेक्टेड सारे सही है खड़े किया गया स्ट्रक्चर बाय द एफर्ट्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ क्राफ्टमैन क्राफ्टमैन है जो क्राफ्टमैन के एफर्ट्स लगे गए सारे स्किल्ड परसन से दे पजेस द ह्यूज स्किल्स पर इदू भी ज्यादा जरूरी गल हैगी है कि दे डिडंट हैव द टूल्स टूल्स नहीं उन्होंने को सिर्फ हैमर सेगा चिजल से चिजलिंग कार्विंग वॉज द मैथड विद विच दे वर अचीवड विद विच दे वर अचीवड होर कुछ भी नहीं उन्होंने को नहीं मशीन ड्रिल मशीन बोरिंग मशीन नहीं फिर भी उन्होंने द एंटायर माउंटेन वॉज काव एंटायर माउंटेन काव करके बुद्ध बनाता स्ट्रक्चर बनाता बनाता कि नहीं बनाता उदू बाद आने आर्कीटेक्चर से कितने आने आर्कीटेक्चर से आर्कीटेक्चर आपको पता लगता है कि जी आ बिल्डिंग है कि बिलोंग कितने करती है गौथिक स्टाइल है रैनशन स्टाइल है अरेबिक स्टाइल है पर्शियन स्टाइल है कितने स्टाइल की बिल्डिंग है बिल्डिंग देखते आर्कीटेक्चर देखते पता लगता है कि स्टाइल है बिल्डिंग का बिल्डिंग बेसिकली कितने जाके कनैक्ट होंगी है देखते नहीं देखते आप वी सी थ्रू द आइज ऑफ आर्कीटेक्चर आर्कीटेक्चर आर्कीटेक्ट की आइज आप देख रहे हैं आर्कीटेक्ट की आइज आप देख रहे हैं तब आर्कीटेक्चर देखते हैं कि देखते हैं आर्कीटेक्ट देखते हैं फिर बिल्डिंग मटीरियल की यूज है बिल्डिंग मटीरियल की यूज है ताजमहल से मार्बल यूज होया कि यूज है मार्बल यूज होया गुरुद्वारा साहब जो है आप टैंपल गोल्डन टैंपल है तो फिर गोल्ड यूज होया कि यूज है गोल्ड यूज होया बहुत भारी मात्रा गोल्ड यूज है ह्यूज अमाउंट ऑफ गोल्ड वर इनवेस्टेड ह्यूज अमाउंट ऑफ गोल्ड वॉज इनवेस्टेड ह्यूज आप कह सकते हैं ठीक है उत्थे आप मार्बल का यूज किया है हुण आ जाओ अपने जो क्राफ्टमैन एक्सप्लेन करो किनू करो जो मटीरियल हो गया फिर क्राफ्टमैन एक्सप्लेन करो कि किन्नी कारीगरी है देखो जो संग ताजमहल देखते हो तो इनले देखो जो पत्थर खोद के बच्चे उस पत्थर डायमंड पाए गए देखो कोई लाल है कोई ही हरा है कोई मोगी है कोई है अलग अलग पाए गए कि नहीं पाए गए वो देखते हो अज भी मैजराइज हो जाने कि विद ओनली विद द हेल्प ऑफ हैंड हाउ डेयर दे कंप्लीटेड देयर टास्क किवें कंप्लीट करता टास्क अज भी अखा खुले खुले रहेंगे किवें टास्क कंप्लीट हो गया मशीन नहीं सी कुछ भी नहीं फिर भी किवें कंप्लीट करता उन्होंने ठीक है थाउजेंड्स ऑफ क्राफ्ट्समैन ठीक है उदू बाद आर्कीटेक्चर के इन्ना बोलते फिर कोई भी हिस्टोरीकल मूवमेंट कुछ भी चको तुम फिर जो हिस्टोरीकल जोड़ा है हिस्टोरिक है तुम चक लिया मान लो प्लेस कोई चुका हिस्टोरिक वे फिर राजे ड्रैसा से आज राणी ड्रैसा से आज ज्वेलरी से आज कि आज ज्वेलरी ज्वेलरी नहीं है वो कह सकते हो पर हिस्ट्री है वो क्या हिस्ट्री है इट वॉज बिल्ड
by Shahjahan in the suite in the memory of his beloved wife Mumtaz. His beloved wife Mumtaz, but still is a history, ma'am. Where is the subjective opinion lies? Where the subjective opinion lies? The subjective opinion, कहाँ पे हम कहाँ पे खड़े हैं? हमारे thoughts कहाँ पे हैं? दिक्कत यहाँ है कि हम जब गूगल करते हैं, यूट्यूब करते हैं, हम तो जाते ही नहीं कहीं सब्जेक्ट के बीच में, ठीक है? नहीं, फर्स्ट ऑल द थिंग्स आर इंक्लूडेड. यू आर सीइंग द ड्रेसेज ऑफ ए क्वीन एंड यू आर कंपेयरिंग हाउ दे डिफर फ्रॉम दे. यू आर सीइंग द ज्वेलरी. यू आर कंपेयरिंग द क्राफ्ट्समैनशिप ऑफ दोज टाइम्स विद दिस टाइम, ऑफ दोज टाइम्स विद दिस टाइम और करंट पीरियड. ऑल इज योर सब्जेक्टिव ओपिनियन. You are comparing the craftsmanship of that time with the this period. With this period, it's the your subjective opinion. I go to some palace and I see the queen dress and jewelry, the fine jewelry built by those goldsmiths, which contain only wires thin enough that they can't sustain a single pressure, single iota of pressure. फिर भी वो डेलिकेट, इतनी डेलिकेट होने के बावजूद भी वो अभी तक भी सही पड़ी है. तो यहाँ पर किसका यूज हुआ है? वहां पर उसकी कला का यूज है, गोल्ड स्मिथ का यूज है. गोल्ड स्मिथ ने इसको जो ऐसी शेप दी है कि वो टूटे ना, वो बहुत बारीक है, प्रेशर विदस्टैंड नहीं कर सकती, बावजूद इसके खड़ी है वो. ये आपका सब्जेक्टिव ओपिनियन है. क्या ओपिनियन है? सब्जेक्टिव ओपिनियन है. कॉइंज देखते हैं आप, गोल्ड के कॉइंज देखते हैं, ड्रेसेज देखते हैं महारानी की, तो आप देखें रिगल ड्रेस जो महारानी की ड्रेस है वो अलग है, तो आपको पता लगता है हाउ द रॉयल्टी डिफर द पॉपुलस. आम जनता थी, रॉयल्टी कैसे डिफर थी उसे, रॉयल्टी और पॉपुलस के बीच में डिफरेंस कितना था, ठीक है? फिर आप देखते हैं कि पेंटिंग्स, अब आप पेंटिंग्स भी आ जाएगी. अब आप पेंटिंग्स देखते हैं तो आप देखते हैं कि द किंग शॉट ए टाइगर, ए लॉयन फाइटिंग विद ए लॉयन फाइटिंग विद ए टाइगर, तो आप क्या आता है? ब्रेवरी. क्या शो करता है? ब्रेवरी. हाउ बोल्ड वॉज ही टू टेक एक्सेप्टिंग टू एक्सेप्ट द चैलेंज, कितना बोल्ड था वो एक्सेप्ट करता था चैलेंज को. इससे हमें सब्जेक्टिव ओपिनियन क्या मिलता है कि वहां पर जो राजा थे वो इतने बहादुर थे, हम तो कुछ भी नहीं है, वो कितने बहादुर लोग थे, कितनी ब्रेवरी थी उनके अंदर, ठीक है? कैसे चैलेंज को एक्सेप्ट करते थे, पेंटिंग के थ्रू पता लगता, किसके थ्रू था? पेंटिंग के थ्रू. कल्चर पता लगती है, अपने को पता लगता है कि इस समय जो राजा था वो जो सोसाइटी थी, जो राजा था एक शादी करता था, बहुत सारी वाइफ थी, उसकी बहुत मैनी वाइफ थी और सिंगल वाइफ है होती थी. अकबर ने भी बहुत शादियां की थी. मैं आई एम कमिंग टू टॉपिक, प्लीज लेट मी एक्सप्लेन फर्स्ट, ठीक है? तो उसके बाद क्या होता है कि अपने को किससे पता लगा? पेंटिंग्स को. किसके थ्रू पता लगा? पेंटिंग. इसके लिए बुक पढ़ने की जरूरत नहीं बाबू, आपको पता है कि ये राजा है, डिपेक्टेड विद हिज वाइफ, डिपेक्टेड विद हिज वाइफ, तो इसका पता लग गया आपको कि ही हैज मैनी वाइफ. सोसाइटी वाज पॉलीगमस, society was polygamous. At least the higher echelon people had many marriages. They were polygamous. हो सकता है society में जो lower echelon है उनके पास में ना हो वो power कि वो many wives को साथ रह सकें, पर वो रहते थे. फिर उसके बाद आपको पता लगता है कि birthright पता लगते हैं कि आपको जो सबसे बड़ी संतान है किंग कौन बना है, डायनेस्टी देखते हैं आप. क्या यू गो थ्रू द डायनेस्टी, डायनेस्टी के थ्रू जब आप जाते हैं तो आपको पता लगता है कि वारिस कौन बना, वारिस कौन बना, बड़ा बेटा बना, बड़ी बेटी बनी, या फिर योग्य बना, या फिर कैपेबल पर्सन को बनाया गया, या तो सबसे बड़े को बनाया गया या फिर कैपेबल को बनाया गया. तो आपको पता लगता है कि रूल क्या था, क्या था रूल. इससे आपको पता लगता है सोसाइटी का सिस्टम क्या था, सोशल सिस्टम क्या था, उस समय कैसी ड्रेसेज पहनते थे. फिर आप पेजेंट्स देखते हैं, किसान देखते हैं, क्योंकि वहां पर किसानों की फोटो लगी होती है, किसानों की मूर्ति पेंटिंग्स देखते हैं आप, और आम जनता की पेंटिंग देखते हैं आप, लोहार की पेंटिंग देखते हैं, तो आपको पता लगता है उस समय पे प्रिवलेंट ऑक्यूपेशन क्या थे, प्रिवलेंट ऑक्यूपेशन क्या थे, हाउ दे अर्नड मनी एट दैट टाइम, हाउ दे अर्नड मनी, आपको पता लगता है कैसे पैसा कमाते थे. फिर आप उनकी लाइवलीहुड देखते हैं, उनकी जिंदगी देखते हैं. अब सब कुछ आपकी आंखों के सामने चल रहा है, आप सब्जेक्टिव हैं, आप क्या हैं? सब्जेक्टिव. पर आपके कहीं सब्जेक्टिव चला, आपने हिस्ट्री का लेसन पढ़ा, आपने क्या पढ़ा? हिस्ट्री का लेसन. आपका जो लेसन था पूरे का पूरा हिस्ट्री बेस्ड था. इसने बना दिया, इतने सन में बना, तो ये तो मैम बुक्स में बहुत लिखा है. एग्जामिनर को पता है कि आप जो बोल रहे हैं वो कहीं सब्जेक्ट इन्वॉल्व नहीं है. जब आपसे पूछा जाता है टेल सम मी समथिंग अबाउट यू, यू आर कम अप विद दोज आंसर विच आर ट्रूली योर्स, विच आर ट्रूली योर्स. वो किसी टेक्स्ट बुक की राइटिंग नहीं होनी चाहिए. टेक्स्ट बुक के मैंने किसी इसको देखने के लिए मुझे टेक्स्ट बुक ना देखनी पड़े. मैं इमेजिन करूँ कि मैं अकेले के अंदर प्रवेश कर रहा हूँ. अब मैं देख रहा हूँ, अब देखो आर्किटेक्चर हो गया कंप्लीट, अब ज्वेलरी होगी कंप्लीट, ज्वेलरी पे स्ट्रेस इनफ स्ट्रेस हो गया,
वुडन पे आ जाओ, क्या आ जाओ, वुडन पे आ जाओ, वुडन स्ट्रक्चर थोड़ा सा उठा लो, तो जो भी आप देखे वुडन स्ट्रक्चर उठाओ आप, जैसे चेयर्स देखे आपने, सोफा देखे वहां पे, उस पर बोलो आप, उस पर बोलो, एलोंगेट करोगे वो स्टाइल कैसा था, उसके ऊपर जो कार्विंग की हुई थी वो बहुत ब्यूटीफुल थी, और उस पर जो कार्विंग थी मेजरली जो थीम थी, मेजर थीम थी वो एनिमल थी या ह्यूमन थी, मेजर थीम वो होती है जो ज्यादातर दिखती है। बहुत बड़ा एक सोफा देखा तो उसपे जो ज्यादा बने हुए थे जानवर, वो राजा जो सोफे पर जो बने हुए जानवर थे, जानवर थे या आदमी थे, जानवर थे या आदमी थे। फिर अगर वो ह्यूमन बीइंग्स थे तो वो ऑर्डिनरी पीपल थे या रिगल थे, या फिर वो रिगल थे, तो इससे पता लगता है माइंडसेट क्या था, क्वीन का या किंग का माइंडसेट क्या था, माइंडसेट क्या था। फिर आप क्राउन पे जाते हैं, फिर आप कहां जाते हैं, क्राउन पे जाते हैं, तो क्राउन होगा तो ऑब्वियसली डायमंड होगा, क्या होगा, डायमंड होगा, तो क्राउन बहुत बहुत टाइम स्पेंड कर सकते हैं क्राउन पे। आप कह सकते हैं कि ये स्ट्रक्चर था बहुत बड़ा, बहुत अच्छा स्ट्रक्चर था, मैजमराइज हो गया मैं, देखते ही रह गया इसको, और हमने देखा कि उसके अंदर जो स्टडेड था, डायमंड था, वो वर्थ वॉचिंग, वर्थ वॉचिंग अगेन एंड अगेन, वर्थ वॉचिंग अगेन एंड अगेन, ऐसे जी करता था कि बार बार देखें इसको, इसको बार बार देखें, ठीक है। और ये ट्रीजर है, ये क्या है, ट्रीजर है, इट शुड बी, it must be saved for the future generations, yeah, for the generations to come, jehde generation on ohde waste nu bacha ke rakhna jana zaruri hai ga, however high the cost is, hun tusi itthe connector use kar liya, ki use kar liya, connector use kar liya, ta apa ae karna, hun apa nikal gaye, chalo apa nikal gaye, hun raje to rani de addressan vi dekh liyan, raje de addresse vi dekh liyan, hun apa aa gaye defense system ch, जिस डिफेंस जिमें बड़े तो सब तो पहला तो हथियार आ गए, की आ गए, हथियार, सब तो पहला देखो लड़ाई होंगी सी क्रूड हथियार, बिल्कुल सब तो पहला असी देखा कि असी हिस्ट्री ने सानू सिखाया है कि इन द 12th सेंचुरी और 11th सेंचुरी वॉर वॉज प्रीडोमिनेंटली फॉट थ्रू स्वॉर्ड्स, स्पैच एंड डैगर्स, स्वॉर्ड्स होंगे सी कृपाना, तो डैगर्स पाले, स्पैच पाले, तो डैगर छोटी जो चाकू हों कहते डैगर, डैगर चाहता वार, ठीक है, वार आता सगा, बट एज वी प्रोसीड फर्दर वी हैव सीन द अराइव, वी हैव सीन दैट द अराइवल ऑफ मैजन, अराइवल ऑफ गन पाउडर चेंज द वॉर कंप्लीटली, कंप्लीटली वॉर में चेंज करता, हूँ देखा तोपा हूँ की है, तोपा आर्टलरी है, की है, आर्टलरी गंज है, आर्टलरी है गंज है, तो वॉर का मैथड चेंज होगा, हूँ इतने घोड़े कम नहीं होने, हूँ इतने घोड़े कम नहीं होने, हाथी कम नहीं होने, घोड़ा गोली तो घोड़े मर जू, सब कुछ चेंज हो गया, कितों पता लग गया हथियारों को, कितों पता लग गया हथियारों को। बिच एक फेज आई सी जिथे कि फायर या यूज किया जाता है, कॉटन जो बॉल सी अग ला के सट दिता जाता, उत्तों थ्रो कर दिता, बॉल रुक दिया उसमें से घेर दिया जाता उसको, तो वो भी हाँ, उसके लिए द स्पेशल स्ट्रक्चर वाज बिल्ड सोनली फॉर दैट पर्पज, सोनली फॉर दैट पर्पज स्पेशल स्ट्रक्चर वाज इरेक्टेड थ्रू ए हॉलो पाइप, द एंटायर वुडन और कॉटन बॉल वाज थ्रोन एंड द फायर कैन डिस्ट्रॉय एवरीथिंग विच कम्स एट स्वे, जड़ी रस्ते सब कुछ खत्म कर दी जाती, बॉल लुट दी जाती, इन्नी स्पीड नहीं आती, कोड़े कोड़े आते सब टप दें, ठीक है, आ भी स्टाइल आया बिचो गन पाउडर थे वो एक स्टाइल आया, फिर आर्टलरी गंज आ गई, कितों पता लग गया हथियार वेखे, कितों पता लग गया हथियार वेखे, सब कुछ चेंज हो गया कि नहीं हो, मैम कि हूँ भी जो गोली आ गई तो हूँ भी घोड़े लैके जाऊंगे, हूँ नहीं लेके जा सकते, तो सब कुछ चेंज हो गया, सब कुछ चेंज हो गया। हूँ देखो डिफेंस सिस्टम, हूँ डिफेंस से आ जाओ, डिफेंस सिस्टम जो आप देख सकते हैं केव्ज है, की है केव्ज है, जो राजा करजे चार सवेरे इतों सुरंग निकलती है तो बठिंडे जाके निकलती है, इतों पूरी फैमिली लैके तो बठिंडे निकल जाऊ, जाके कितने निकल जूगा, बठिंडे निकल जूगा। जो क्रूड सी सिस्टम बहुत ज़्यादा पिछड़ा हुआ सी, कुछ भी ट्रडिशनल मैथड से, इन्नी वीडी केव तैयार की, इन्नी लंबी केव तैयार की गई, इन्नी लंबी केव की खुदाई हुई, मैसमराइजिंग फीचर है कि नहीं है, मैं है कि नहीं है, यादगारी फीचर है कि नहीं है, 300 किलोमीटर लंबी सुरंग सिर्फ सब्बलों ने पट देनी, अज पॉसीबल है, मशीन है, ड्रिल मशीन है, व्डे व्डे खड़िया है, पर कुछ भी नहीं उदो हथ से सिर्फ, तो ये कुछ भी नहीं लगे थोड़ा, भी आह चीज़ दसनी चाहिए, आप कुछ बोलना चाहिए इसके बारे। हम डिफेंस से दूजी चीज़ की आ जाऊगी, आमर, हैवी आमर, सोचो महाराणा प्रताप का हैवी आमर, आमर सिगा 80-90 किलो का, 60 किलो का बाला, 140 किलो वजन, 70 किलो की तलवार, 210 किलो वजन, तो उदू बाद होर अस्त्र 300 किलो वजन लैके लड़ता सगा, तो ह्यूमन काइंड जी ह्यूमन है कितने पहुँच गए, इतने कैमरे खड़े हो लड़ते रहते, कितने पहुँच गए आप,
300 किलो वजन लैके तो गोलियां चो निकलना तलवारा चो निकलना वह भी आदमी सी इतने भी यो जी आदमी है जो मोबाइल ऑन करते हैं तो वे कंबन लग पे माड़े सह तो लैन दे कितों पता लगता कितों सीख्या आप उतों सीखिया कितों सीख्या जो आप डिफेंस देखते उन्हों का फिर उन्होंने हैरोइक फाइट वेखते हैं कि देखते हैं हैरोइक फाइट वेखते हैं विक्टरीज वेखते हैं थ्रू द आइज ऑफ द पेंटर थ्रू द आइज ऑफ द पेंटर हो सकता कोई चुटिया हो सकता एग्जैजरेटेड हो सकता है परंतु स्टिल वी मैमराइज दोज फिगर्स स्टिल वी मैमराइज दोज फिगर्स एंड ए पेंटिंग इज वर्थ मोर दैन हंड्रड ऑफ बुक्स 100 किताबों नाल एक पेंटिंग ज़्यादा कह सकती है लखा किताबों नाल एक पेंटिंग ज़्यादा कह सकती है इन्नी विजुअलाइज रिप्रजेंटेशन इन्ना वधिया हुंदा सी बहुत माण हुंदे इन्ना कुछ अपना पेंटिंग च आ गया मटीरियल घट है मैं बोलने वास्ते ठीक है पेंटिंग चो बाहर निकल जाओ चलो हुण पेंटिंग भी आप खत्म करती हुण आप वुडन स्ट्रक्चर देख ले हुण आप आर्कीटेक्चर देख लिया उदों बाद पेंटिंग देख ली राजे दी राजे दे कल्चरल आसपैक्ट्स से देख लिया आप किन्ने विआह करता सी किवें करता सी पॉपुलेशन दे फर्क की सी ऑक्यूपेशन की सी उत्थों दी जनता दे ते उन्हां दा रहना सहना की सी गरीब सी अमीर सी उत्थों भी हुण बाहर निकल जाओ आप उत्थों बाहर निकल जाओ हुण आप लास्ट कलमिनेटिंग रिमार्क दे दिओ या कुछ होर कोई चीज हुण लगदी है तुसीं ऐड कर दिओ मेरे कोल थॉट ना होवे तुहाडे कोल होवे शायद कुछ चीज़ां रह गई हुण मेरे दिमाग चों तो फिर कंक्लूडिंग रिमार्क तुसीं जल्दी खत्म करो इफ वी अपरूट द ट्री ट्री कैन ट्री सर्वाइव विदाउट इट्स रूट्स ट्री सर्वाइव कर सकदा रूट्स तों बिना नहीं कर सकता बस आई रीजन है कि असं भी सर्वाइव नहीं कर सकते हिस्टरी कट दी खत्म कर एक क्लाइंट्स कंक्लूजन हो गई औखा सी कम पर आप सी कि अप टू द टॉपिक सी कि लग्या भी आप टॉपिक के नेड़े भी सी नहीं पर कोई गल नहीं थोड़ा पहला दूजा तीजा दिन है पर मैं उम्मीद करदा कि हुण हिस्टोरिक प्लेस से कुछ ही पुछ ले जिंदगी चुनाव हिस्टोरिक प्लेस से कुछ ही पुछ ले तुम कहते जी 2 मिनट का क्यों काटने 10 मिनट का क्यों काट दो किन्ने मिनट का क्यों काट दो 10 मिनट का क्यों काट दो सारे को डाटा बहुत है 2 मिनट पूरा ही नहीं होना साढ़े 2 मिनट साढ़े तो पूरा ही नहीं।